गार्डनिंग में एक सिंपल सा मैजिक है। राइस हस्क ये सॉइल को हैवी होने से बचाता है और रूट्स को भी फ्रेश हवा मिलती है। बड़ा ही अच्छा है गार्डनिंग के लिए। और इसको हमेशा थिन लेयर से कवर करना है, लीव्स, ताकि मिट्टी को टच ना हो। बिल्कुल फ्रेश रहेंगी अगर वो मिट्टी को टच ना करें। और स्ट्रॉबेरी का फ्रूट भी मिट्टी को टच नहीं करना चाहिए, अदरवाइज़ वो ख़राब हो जाता है। और जो ये क्राउन है इसको भी राइस हस्क से कवर नहीं करना है कभी भी, वरना प्लांट आपका ख़राब हो जाएगा। साइड साइड पे राइस हस्क रखना है, बिल्कुल हेल्दी रहेगा। इस चीज़ को क्राउन बोलते हैं। राइस हस्क नेचुरल है, चीप है और प्लांट्स को भी पसंद